दोस्तों ये गोदरेज की टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। इसमें स्पिन की प्रॉब्लम आ रही है, स्पिन नहीं कर रही, वॉश भी करती है, रिंस भी करती है, बट ये स्पिन नहीं कर रही। ये देखते हैं दोस्तों क्या प्रॉब्लम है इसमें। ये देखिए हमने स्पिन मोड पे सेट कर दी है, अभी एरर आना स्टार्ट हो चुका है। चलिए इसे ओपन करके देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों जहाँ पे कुछ कंपोनेंट लगे हुए हैं, जिसका डोर स्विच है। चलिए डोर स्विच को चेक करते हैं। ये देखिए हमने इसकी वायरिंग शॉर्ट की है, ये स्टार्ट हो चुकी है। इसमें मेन प्रॉब्लम डोर स्विच की है दोस्तों। अगर आप इसकी फुल वीडियो देखना चाहते हैं वो हमारे यूट्यूब पे अवेलेबल है दोस्तों, वहाँ पे जाके देख सकते हैं।